मम्मी बेल्ट पहन, ये देख यहाँ होगी, या बेल्ट पहन तेरी तरफ होगी, उधर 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 पहन ले, बेल्ट पहन ले। उधर का तेरी यही तो है। हाँ पहन ले बेल्ट। तू बता। सुन लग रहा था। ऐसे पहनना है बेल्ट। और तू बता तो। ला दिखा वो कहाँ है। ए मम्मी ऐसे पहनना है बेल्ट, ऐसे खींच के। हाँ बस ऐसी रहे बेल्ट, ठीक है। आसन चले गाइस हम ना करें। ये चीते, हमारी दादी भी चीती है, चीती चीती है हमारी दादी, चीती। तू तो गिरेगा हमें।